दिलेश्वर यादव जी, आपका कॉल के घंटी बहुत देर से बज रहा है। कहाँ पे हैं आप दिलेश्वर यादव जी? आपका कॉल कट जाएगा। प्लीज 1 मिनट समय निकालिए और जल्दी ही बात कर लीजिए। आपका कॉल बहुत देर से बज रहा है दिलेश्वर यादव जी। कहाँ पे आप हैं? जल्दी 1 मिनट समय निकालिए। अर्जेंट कॉल होगा दिलेश्वर जी, आप प्लीज 1 मिनट समय निकाल के बात कर लीजिए।